खाने में बाल निकल आना अल्लाह की तरफ से सब्र की आजमाइश होता है। अचानक बुखार आना गुनाहों के मिटने की निशानी है। घर में चींटियों का आना रिज्क की कसरत का अलामत है। अचानक दिल घबराना अल्लाह की याद की तरफ इशारा है। नींद में डर जाना रूहानी बोझ या नजर बद की निशानी है। छोटे बच्चे का बार बार रोना किसी असर या नजर की अलामत है। ख्वाब में सांप देखना दुश्मन या हसद की निशानी होता है। ख्वाब में बार बार किसी का आना दुआ या याद दहानी की अलामत है। बार बार बीमार होना गुनाहों का कफ्फारा है। घर में मकड़ियों का ज्यादा होना अक्सर नहुसत की अलामत माना जाता है। अचानक रिज्क रुक जाना अल्लाह की आजमाइश है। ख्वाब में किसी अजीज की मौत देखना दुआ की जरूरत बताता है। बारिश का अचानक रुक जाना अल्लाह की नाराजगी की अलामत है। परिंदा घर में आ जाना खुशखबरी की निशानी है।